निकल गए हैं जिम के लिए। और आज हम जा रहे हैं इवनिंग में, क्योंकि भाई आया था अपना। बोल ना तू, कुछ तो बोल। तो शूट किया भाई दिन में शूट किया तो सोचा आज इवनिंग में चलेंगे। और इसको सब जानते ही हैं, जानते हैं तो एक बार नाम बताओ। तो बता भाई, कुछ बता अपने भाइयों को, क्या एक्सपीरियंस है तेरा यार जयपुर का? भाई अभी तो आज ही तो आया हूँ भैया, अभी तो एक दिन हुआ है। एक दिन नहीं हुआ भाई, सुबह आया भाई। आया हूँ अभी तो। और ये अपना भाई जी भैया कुछ बोल कि पोज देने को नहीं बोला था। जय श्री राम। क्या है तो चलते हैं भाई। ये अपना भाई इधर आ दिखता ही नहीं है मेरे भाई, सामने आ भाई। हेलो, थोड़ा सा खाला ओ यो गाइस, ये अपने भाई है अंडी भाई। तो आप बताओ कुछ। आज शाम को इस बाइक के कारण हम लेट हो गए, तो हम शाम को आए जिम। मैं तो पी रहा हूँ मच्छर भैया। और कुछ बोलो आप। ये भाई मेरे को बहुत कन्फ्यूजन करता है, ये कॉमेडी बहुत अच्छी करता है। आप एक कॉमेडी करके दिखाओ आपके। एक बार भाई कमेंट करो कि इन भैया की शक्ल मेंढक से मिलती है नहीं मिलती। और इस भाई की शक्ल चोर से मिलती नहीं मिलती है। तो ले रुक कमेंट करेंगे, रुक। तो गाइस कमेंट करना। ये भाई अपना भाई है, ये इसकी शक्ल मेंढक से मिलती है ना मिलती है? और ये कमेंट करके बताओ भाई। ये देखो हसबक पूरे चल रहे हैं मंडी की इसी और ये भाई अपना आ चुका है। अब अपन क्या लगाएंगे आज? ये फूकी बदमाश है भाई, चल के बता। वैसे बदमाश है ये, चल ये हमारे साथ फिल्म नहीं होती भैया। और सुनो, बाल बड़ा करते हैं, बाल बड़े करते हैं हाँ हम बाल बड़े करते हैं हैंडसम। नहीं बोल जा, तेरी जो लैंग्वेज है उसमें कोई दिक्कत नहीं। अपना जो राजस्थानी लैंग्वेज क्या बोला, मैं बाल बड़ा करा हैंडसम हो पाएगा। हाँ। लेकिन अब कहीं चूते बढ़ गया कोई जिद वाली बात नहीं है। जो अपनी भाषा मातृभाषा भाई मारवाड़ी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वो तो आज क्या लगाएंगे अपना? आज लगाओ आपका बेक। चलो भाई चलते हैं। बोलो ना। अरे क्या तो दिमाग डिस्टर्ब है क्या? तो दिमाग से डिस्टर्ब है क्या? ऐसे कैसे कर रहा है? दिमाग ऐसे कैसे कर रहा है? कैसे कर रहा है? ऐसे क्या दिमाग से पागल है? आ चुके हैं भाई, वर्कआउट वगैरह स्टार्ट करते हैं। कुछ काम स्टार्ट कर देंगे, लेकिन मैंने प्री वर्कआउट किया था 15 मिनट पहले। कुछ भी असर नहीं आ रहा है मेरे। ओके पहाड़ पे चलते हैं और ऐसी कोई जड़ी बूटी बनाते हैं खुद ही। चलो अंदर चलते हैं, बैठ रहे हैं 2-5 मिनट। खोल ले भाई, रेडी हो जा। घर पे फ्रेश हो गया था, फिर यहाँ पे और फ्रेश होता है। तू के पागल है क्या बिल्कुल? भाई आज जिम हम एंजॉयमेंट करने के लिए आए हैं, वर्कआउट तो करेंगे लेकिन वर्कआउट भी फुल करेंगे भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब पंप वगैरह देख सीधा हो। देखो जी, अपना चीता कर रहा है 17.5 kg जी, 1 हैंड ट्राइसेप्स। लगा भाई लगा। इजी चलो। फुल डीप है, फुल डीप। 7 रेपिटेशन है भाई।
कमेंट करके बताना भाई कैसा लग रहा है। तो गाइस ये चल रहा है। हाँ भैया कितना केजी है? भाई पता नहीं यार, कितना केजी है? 450 केजी के लगभग है भाई। लगा एक और लेग तो लगा ली लेकिन ट्राइसेप नहीं लगाऊंगा क्योंकि चोट लग रही है अंदर। ठीक है कायदा है उस पाँव से इस पाँव से। बहुत खतरनाक, कोई पड़ जाओ ना इसके मेरे लाइफ का कोई टारगेट नहीं है। इसकी गांड में डर बिठाना बस। मेंढक मेंढक है, चिपकली मेंढक मेंढक है, मेंढक। चलो ठीक है बाय। ये तो रियलिटी। इसमें चले गए भैया, इसमें चले। इधर देख इधर। ये तो मैंने भाई ठीक हो मजाक में बोल रहा है जाएगा ना। ठीक होने के बाद भाई मजाक में बोल रहा है। अरे वो ये भाई मजाक में बोल रहा है। बाकी रियल फाइट 1 by 1 में मैं तैयार हूँ, कभी भी आ जाना। ठीक है अभी चलो चला नहीं लाइव रख लाइव। बोलता है इसके होता नहीं। आ जाना हट। तू तो ये मेरे सिर से भिड़ ले ला। कौन से ये मेरा सिर है। हाँ मेरा सिर है। ये वो है वो क्या मेरा सिर है कि नहीं तू? ये मिट्टू है मेरा सिर है। चिपकली चिपकली। भाई। ये सबका इन्होंने नाम रख रखा है लेकिन मैंने इनका नाम रख रखा है मेंढक। ये हाथ पकड़ लिया। भाई हमारा बॉक्सिंग करने का ये भी करता है। एक बार करके दिखा जा फास्ट वहाँ जा। चल स्पीड से। हाँ चल यहीं यहीं यहीं। अरे सर गुस्सा खराब है, चल गुस्सा खराब। ये सब करने का कोई मोटिव नहीं है, बस इसकी गांड में डर बिठाना है बस। और कोई तैयारी जो चल रही है वो मतलब इनके लिए। सही बिल्कुल सही। ये बचपन से ये हमसे बड़ा 10 साल क्योंकि बचपन से ये हमको डराता हुआ आया। तो अब हम बड़े हो गए हैं, ये जा रहा है नीचे। अरे अभी बुड्ढा बुड्ढा पे किधर? ये हुआ। अरे भैया मान जाओ। अरे भैया क्या है ना, बुड्ढा हो गया अब। अरे क्या बुड्ढा हो गया? ठीक है ना? चल साइड में बताता हूँ मैं तेरे को। आजकल अभी साइड में चल मैं तेरे को बताऊँ। चलो ठीक है भाई। ओके राम राम। अरे तुम पंचिंग वगैरह फर्स्ट टाइम ही कर रहे हो ना? लौड़ा तुरंत दीवार में करता है आपकी हिसाब। चलो भाई फिर तो तेरे लिए आसान रहेगा। चल मार या और मार या ले भाई। सिखाई ना हाँ? हमारी 16। हाँ हाँ
चल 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 पकड़ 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 ऐसे मत कर पकड़ पीछे से तू एक बंदा खड़ा रहा अब लग लग इधर छोटा करा अंडी भैया चलो अरे लुगी लुगी नु कुट रही लुगी नु कुट रही किधर कुट रही तू फिट जाए यार हला दो आदमी ने चल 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 एक और अंडरवेयर तो टाइट है रख रख अरे यार क्या तू ओवर एक्टिंग करता चल अरे अंडरवेयर तो टाइट है ना आपकी भैया